बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हेल्थ केयर हब चैनल के साथ आपका न्यूट्रिशनिस्ट फ़राज़ अहमद आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। आज जो वीडियो मैं आपके सामने व्यूअर्स लेकर आया हूँ वो है एक ख़तरनाक बीमारी जिसका नाम है काली खांसी। उसका इलाज मैं आपको आज बताता हूँ। ये घरेलू इलाज है और इससे काफ़ी सारे जो मरीज़ हैं उनको फ़ायदा पहुँचा है। तो इलाज सुन लें। इसमें यह है कि फटकड़ी बरेयाँ पीस कर इसमें आप चीनी मिला दें। दिन में 2 बार जो है एक एक यानी चावल का जो दाना है उसके बराबर आप बच्चे को भी दे सकते हैं, बड़े को भी दे सकते हैं। तो इससे जो ये खांसी है ये दूर हो जाएगी। अगर व्यूअर्स आपको खुश्क खांसी है तो उसका मैं इलाज आपको यहाँ पे बताऊँगा। वो ये है कि बर्ग पालक 2 तोला, सुन लें दोबारा, बर्ग पालक 2 तोला घोट कर यानी सही तरीके से घोटें, उसके बाद उसमें मिश्री मिला दें। मिश्री जो होती है तो उससे जो है आपकी खुश्क खांसी इंशाल्लाह दूर हो जाएगी। और इसके अलावा अगर आपको खांसी के साथ नज़ला है, कमज़ोरी दिमाग है, तो उसका भी एक नुस्खा मैं आपको यहाँ पर इस वीडियो में बताता हूँ। उम्मीद है आपका फ़ायदा होगा। तो उसके लिए यह है कि आप आम के पत्तों की चाय जिसमें दूध डाला गया हो, अलबत्ता अगर आपने पेचस दूर करना हो तो उसकी चाय में दूध ना डालें आप। फिर तो ढाक के पत्तों की राख जो है इसमें आप ये करेंगे कि जो आम के पत्तों की चाय होगी उसमें आप अगर दूध नहीं डालेंगे, उसको वैसे ही आप इस्तेमाल करेंगे तो उससे जो है आपको खांसी, नज़ला, कमज़ोरी दिमाग जो है ये आपका जो मसला है ये सही तरीके से हल हो जाएगा। व्यूअर्स, ये जो नुस्खे हैं ये उम्मीद है आपको पसंद आए हुए होंगे। लेकिन आपको मैं एक और चीज़ भी बता दूं। एक खुश्क खांसी का एक और इलाज यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। वो ये है कि 4 तोला रोगन गाओ, दोबारा सुने, 4 तोला रोगन गाओ 1 तोला गुड़ मिलाकर खाएं आप इसको। तो ये जो दवाई है ये खुश्क खांसी के लिए बहुत ही अक्सीर है। और अगर आपको बलगमी खांसी है तो उसके लिए यह है कि आप अदरक का रस, शहद इसको हम वज़न मिला लें तो इंशाल्लाह जो आपकी बलगमी खांसी है वो दूर हो जाएगी। तो हेल्थ केयर हब चैनल जो है आपके सामने व्यूअर इस तरह की वीडियोस जो है वो आइंदा भी पेश करता रहेगा। मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दें। अपने न्यूट्रिशनिस्ट फ़राज़ अहमद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।